हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल माय पर्शियन कैट। और आप सब देख रहे हैं गाइस कोको को। आपने हमारी बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, बट ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि हमारी कोको, ये देखो, मशीन पे बैठी है, कपड़े सिएगी। ये पता है किसके लिए? गोलू के लिए। जिसको सबसे ज़्यादा मारती है, ये उसके लिए कपड़े सिएगी। कोको, ये अच्छा सुनो, किसके लिए कपड़े सी रही हो? ये कपड़े किसके हैं बोल दो, जल्दी गोलू बोल के दो। लिए है, गोलू के लिए। ये गोलू के लिए कपड़े सी रही है, चला दो देखो। ऐसे से, चला दो। इसके कान सी दो।